इधर नहीं देकर आए प्रभु सर यहाँ पे Yeah, it's like tomorrow it's releasing, the film is Mercury, April 10. It's a new genre. I'm also excited because my first time I'm playing in a different role. People has to see it and tell me how is it. That's it. Waiting for it. No. Sir has not seen. See, it's a new genre. It's a, we have to wait and see how people are accepting. That's what I'm waiting for. Of course, it's a big film, na? Of course. Okay, sir. Expectations, what do you expect tomorrow? Tomorrow is releasing one more big frame, October. It has to run well. That's my expectation. That's it. People must love it, like it. सर यहाँ पे टैगलाइन भी है साइलेंस इज द मोस्ट पावरफुल स्क्रीन और हम देखते हैं कि आप हमेशा बहुत ही साइलेंस भी रहते हैं मतलब आप अपना काम चुपचाप ईमानदारी से करते रहते हैं अगर आपको डांस बोला जाए तो डांस करते हैं एक्टिंग डायरेक्शन तो हम ऐसा माने कि ये जो टैगलाइन है आपके ऊपर बहुत ही नहीं नहीं आप मेरे ऊपर नहीं है वो फिल्म के ऊपर है वो फिल्म साइलेंट है ना वो डायरेक्टर का आइडिया ये पोस्टर में काफ़ी मतलब ऐसा हाँ ये कैरेक्टर ऐसा है So that's what, you have to see the film, then only you will know it. I think people, will, tomorrow they will see. Character, I think, I don't know how much, I mean, director has to, it's not about the character, it's like, it's a negative character. That's what I can say. Thank you. Thanks. So one second. मैम यहाँ राइट कौन है मैम गुड You know, I've worked with Prabhu sir and I think I'm one of those I'm lucky to have trained under him and you know from his choreography to when he's an actor to when he directs he's such a multifaceted person and ye film bahut hi nahi hai kyunki it's a silent film and thriller ke genre mein and I just saw Quiet Place so I'm actually looking forward to see hamare india mein aisa kisi ne try nahi kiya hai pehli baar मैं भी देखने जा रही हूँ आई एम क्वाइट एक्साइटेड ओके ट्रेलर कैसा लगा आपको एक अलग ही जैसे कि आपने बोला कि अलग ही जॉनर की फिल्म जी एक साइलेंट फिल्म है जी सो क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में आई गेस ऑल द कैरेक्टर्स इन दिस आर यू नो नॉट एबल टू हियर एंड स्पीक व्हिच विल बी वेरी इंटरेस्टिंग टू वॉच एंड
आई थिंक सच फिल्म डोंट नीड अ लैंग्वेज. ये एक शायद प्लस पॉइंट है कि यू नो मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम स्पेशली लाइक एक्टर्स लाइक मी और से प्रभु सर बिकॉज वी हैव वी डू अ लॉट ऑफ साउथ फिल्म्स बट वी ऑल्सो हैव अ वेरी स्ट्रॉन्ग नॉर्थ इंडियन कनेक्ट. बट ऐसी कुछ फिल्में आती हैं हमारे करियर में जहाँ पर आपको भाषा की जरूरत ही नहीं पड़ती. द सब्जेक्ट इटसेल्फ इज सो स्ट्रॉन्ग दैट इट कैरीज इट्स. इस तरीके के किरदार करते हुए कभी हम आपको देखेंगे? आई हैव एक्चुअली डन अ फिल्म इन व्हिच आई प्लेड डेफ एंड म्यूट. Film isn't out yet, but yeah, I mean, it's very challenging to do that, and I'm looking forward to seeing how Prabhu sir has done it. Yes, it was actually this was an award that was after Shridevi ma'am's name, so that was a very very special award for me. I think because I've looked up to her so much, and so yeah, I think that was very special. I got it in Hyderabad, and. I don't know. It was a very touching moment for me in my career because, of course, you get a lot of awards, but some awards are very special. Okay, so Hyderabad, jana easy hota hai ya tough? That is my time. Hyderabad jana jaldi hai. Correct? Correct. Hum log dono ek baar nahi pahunche the town, bahut time laga. Okay, nice to see you guys. Nice to see you guys. एक्साइटेड अबाउट इट. आई थिंक प्रभु सर जो भी करते हैं बहुत कमाल का करते हैं और फाइनली अभी यू नो उनके साथ ऐसे डायरेक्टर काम कर लिया, ऐसे को स्टार काम कर लिया, ऐसे डांसर काम कर लिया. नाउ अभी जब उनकी फिल्म देखने जाऊंगा सो आई जस्ट रियली वांट टू विश हिम ऑल द बेस्ट व्हाट एवर ही डज. एंड बड़ी इच्छा है कि यू नो कमाल की जाए फिल्म, लोगों को पसंद आए और हमेशा प्रभु सर का काम हमेशा लोगों को पसंद आता है. आई थिंक ऐसे एक्टर्स हमेशा हम लोग कोशिश करते हैं कोई ऐसी फिल्में मिलें जो एक्साइट करें, चैलेंजिंग हो एज एन एक्टर. एंड दैट्स व्हाट वी ट्राई टू डू इट. एंड होपफुली यू नो आई थिंक ऑल द एक्टर्स कीप द फिंगर्स क्रॉस फॉर दैट. ओके सर, जैसे कि आपका जो नया जो लुक है मणिकर्णिका जी, ऑलरेडी लोग इंटरनेट पे बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, उसके बारे में कुछ बताइए. अरे यार वो पता नहीं कहाँ से आ गया, बट आई थिंक यार बड़ा मज़ा आया उसको करते हुए. यू विल सी द एक्चुअल लुक वेरी वेरी सून व्हेन द प्रमोशन ऑफ द फिल्म स्टार्ट्स. बट यार द फिल्म हैज कम आउट वेरी वेरी नाइस एंड प्रीटी एक्साइटेड अबाउट इट. जो कुछ मैंने देखा फिल्म का आई थिंक यू हैव टू सी टू बिलीव इट. ओके, बहुत अलग सी उसमें जैसे कि गेटअप में आपको हमने देखा है तो चैलेंजिंग है कहीं ना कहीं कितना? या चैलेंजिंग आई थिंक कॉस्ट्यूम वालों के लिए ज़्यादा चैलेंजिंग है, हमारे लिए पहनना तो अच्छा है ही है, बट या इट्स द होल लुक हैज कम आउट रियली नाइस. और यहां भी डिफरेंट जींस पैंट में आए हैं आप? यार मेरे को पता नहीं था आप लोग थे, मैं और तैयार होकर आता. नहीं कुछ नहीं, आजकल क्या है ना कि जो कैमरा के पीछे हैं लोग हैं वो बड़े आजकल हैंडसम दिख रहे हैं सब लोग. तो देखो भाई लाइक एकदम स्पाइकी वाइकी लेके खड़े हुए, मैं तो ऐसे ही आ गया हूँ. बट आई थिंक यही है इसलिए यू नो जस्ट मैं तो ऐसे ही आ जाता हूँ यार, कुछ भी नहीं किया यार. थैंक यू सो मच यार. सर यहाँ पे सर सर